ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਰਗੀ ਪਿਤਾ ਜੀ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਜੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? ਭੰਡਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਕਾਹਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਸੀ। ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਗਿਰਾਵਟ ਜੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਚ ਆਈ ਆ ਅਤੇ ਉਸ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਕਰਕੇ, ਹਰਸਿਮਰਤ ਬਾਦਲ ਕਰਕੇ ਔਰ ਬਿਕਰਮਜੀਤ ਕੇ ਕਰਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਗਿਰਾਵਟ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਹਾਸ਼ੀਏ 'ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਨੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਹ ਆਦਤ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਇਹ ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੇਕ ਚਿੱਲੀ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁਪਨਾ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਸਵੇਰੇ ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ ਵੱਲ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਬੁਲੇ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਬੜੀ ਧਾਰਨਾ ਜੀ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵੀ, ਨਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਅਧਿਕ ਆਫਿਸਰ ਜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਐਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਏਜੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲੀਡਰਸ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਸੱਚ ਹੈ? ਵੇਖੋ ਭੰਡਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਆਮ ਅਕਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਕਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਝੂਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। डी फोर यू न्यूज़ देख रहे हैं तमाम दोस्तों को दीपक भंडारी का नमस्कार। आज हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक इंद्रबीर सिंह गुलारिया, साउथ अमृतसर साउथ से ये विधायक हैं। इनसे हम बात करेंगे ये किसानों के आंदोलन को कैसे देखते हैं। हाल ही में रवनीत सिंह बिट्टू जो कांग्रेसी सांसद हैं, उनके बयान पर भी बवाल मचा था, उनके पुतले जलाए गए थे, भाजपा नेताओं के घरों में गोबर फेंका जा रहा है, मोबाइल टावर तोड़े जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी के नेता ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की ओर से पंजाब की जनता के साथ धोखा किया गया था, क्योंकि जब ये कानून बने थे, मसौदा तैयार किया गया था, तो ये भी एक उस बैठक में हिस्सा लेकर आए थे। हमारे साथ हैं इंद्रबीर सिंह गुलारिया। सत श्रीकाल गुलारिया साहब, पहले तो तुहानूं नवें साल दी मुबारकां जी साडे वल्लों। सत श्रीकाल, नमस्कार ते आदाब भंडारी साहब। गुलारिया साहब, तुसीं किसान अंदोलन अज 100 दिन तो ज़्यादा हो गए जी, ठंड च बैठे हुए हैं, तो तुसीं किस तरह देखदे हो किसान अंदोलन? भंडारी साहब, जिहड़े किसान ने ਉਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਨੇ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਨੇ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਇੱਕ ਐਗਰੇਰੀਅਨ ਇਕੋਨਮੀ ਆ ਔਰ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਬੇਸਡ ਆ। ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਲਈ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਚੇਂਜਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਆਪਣੀ ਫੋਰਨ ਪੋਲਿਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਕਨੋਮਿਕ ਚੇਂਜਸ ਆਏ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਔਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜੇ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇਕੋਨਮੀ ਇੱਕ ਐਗਰੇਰੀਅਨ ਬੇਸਡ ਇਕੋਨਮੀ ਆ ਔਰ ਸਾਡੇ ਅੰਨਦਾਤਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਜੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਗਾਂ ਦੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵਾਜਬ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲ ਸਕਦੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਚੇਂਜਸ ਕਰਨੇ ਵੀ ਸੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਔਰ 10-15 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਹੌਲੀ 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 ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਔਨ ਬੋਰਡ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਫਸਲੀ ਚੱਕਰ ਆ ਇਹਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ, ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਠਾਹ ਸੋਟਾ ਮਾਰਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਹ ਆਦਤ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਇਹ ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੇਕ ਚਿੱਲੀ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁਪਨਾ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਸਵੇਰੇ ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ ਵੱਲ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੁਪਨੇ ਲਏ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨੋਟਬੰਦੀ ਦਾ ਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਤਾਰ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ, ਘਰ ਗ੍ਰਸਤੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਗੁਪਤ ਕੋਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਆਦਮੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪੈਸਾ ਕਮਾਏ ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਘਰ ਆਪਣੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਸੱਟ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇੱਕ ਇਕੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਇਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ GST ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਸਕਿਆ ਔਰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਅੰਨਦਾਤਾ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨੇ ਔਰ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਬੜੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਲੈ ਕੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਗੁਲਾਰੇ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਸੰਸਦ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੰਸਦ ਨੇ ਰਵਨੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹਦਾ ਬਹੁਤ ਵਿਰੋਧ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਵੀ ਚਲਾਏ ਗਏ, ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ? ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਕਸਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਭੰਡਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਉਕਸਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਰਵਨੀਤ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਵੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰਜੀਤ ਔਜਲਾ ਜੀ ਔਰ ਜਸਵੀਰ ਡਿੰਪਾ ਜੀ ਵੀ ਸਾਡੇ
मानयोग मैंबर पार्लीमेंट ने पंजाब तो कांग्रेस वालों और वो तीनों जने लगातार उत्थे बैठे ने और मैं समझदा कि उन्हां दीआं भावनावां जिहड़ियां ने जिस प्रकार साडियां भावनावां किसानी दे नाल जुड़ियां ने उन्हां सारे भरावां दीआं वी भावनावां किसानी दे नाल जुड़ियां ने ते हो सकदा कि भावना विच आ के वो इह गल कह के होण पर मैं महसूस करदा कि जिहड़ा उन्हां दी मंशा है मंशा उत्ते शक नहीं कीता जा सकदा। रवनीत बिट्टू उस परिवार तो है जिस परिवार ने बहुत वड्डियां कुरबानियां दित्तियां ने पंजाब नूं उस थां ते लैके आउण लई जिथे अज पंजाब हैगा। आपां ना भुलीए वो दौर वो बड़ा खतरनाक दौर सीगा पर उस दौर विचों कढ़न लई इस खानदान ने एक बड़ा वड्डा योगदान दिता है और मैं समझदा कि कोई भी उन्हां दे खानदान का कोई भी चिराग अजिहा नहीं होएगा जिहड़ा पंजाब नूं सेक लाउण दी गल करे। वो हमेशा अपनी मिठी मिठी तपश दे नाल पंजाब नूं जिहड़ा उस अगे लैके जाण दी गल करेगा। अच्छा बुलारी साहब पहले तो अंदोलन बड़ा ठीक चल रहा है हूँ कुछ दिनों तो देखा जा रहा है कि मोबाइल टावर तोड़ते जा रहे हैं बीजेपी लीडर के घर के अगे कुछ रस्ते रोकते उन्होंने कई कल ही घटना हुई है तीक्षण सूद मंत्री रहे हैं कैबिनेट उन्होंने घर से गोबर सुट्टा गया तो तुम्हें लग रहा है भी ये थोड़ा डाइवर्शन हो गई है अंदोलन नालों या कुछ गलत लोग ये आ गए हैं। मैं पटारी साहब मैं भी मैंने कल पता लगा सीगा कि अजिहियां गल्लां हो रही ने और मोबाइल टावर का तो कुछ दिन तो ही चल रहा सीगा। तुसीं यह जरूर वेख्या होगा कि साडे माननीय मुख्यमंत्री पंजाब कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने किस तरह इस चीज़ का नोटिस लिया और उन्होंने अपील भी की है सारे भरावों को कि कोई भी है जिहड़ा इन्ना वधिया तरीके दे नाल एक तरह का इतिहासिक जिहड़ा धरना हो निबड़िया है और इस इतिहासिक इस गल करके भी है जिथे संख्या की गल है संख्या तो बहुत है पर इस करके भी है कि पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन इन्ने लखा की तादाद में कभी नहीं होया पूरी दुनिया के एक अपने आप का जिमें हिंदुस्तान की आज़ादी वेले महात्मा गांधी जी ने सानू राह दस्या सीगा कि जिहड़ा दल बल दे नाल संघर्ष जिहड़ा वो सिरे नहीं चढ़दा जे सिरे चढ़ना है तो उहदे लई इंसान नू अपने मन नू तगड़ा करना पेगा और जे उत्थे हिंसा नहीं हुई हजे तक तो उस गल का प्रतीक है कि किसान जिहड़े ने अपने मनोबल नू बहुत तंदुरुस्त करके और दुरुस्त करके और मैं समझदा कि बहुत तगड़े तरीके दे नाल मानसिक तौर दे उत्ते बहुत स्ट्रोंग ने जिहड़े इन्नी देर तक उत्थे बैठे ने इन्नी ठंड दा इन्ने कठोर मौसम दा सामना करदे हुए भी उन्होंने अपने मनोबल नू और मानसिकता नू कमज़ोर नहीं होन दिता और जे अज कुछ नौजवान अजिहा कर रहे ने उन्हां नू अपील की गई और मैं समझदा कि उन्हां नौजवानां नू जिहड़े बंदे साडे उत्थे बह के इन्ना संघर्ष कर रहे ने उन्हां नू अपने ख्याल च लैके आना चाहिए कि असी उन्हां दी मुहिम नू कमज़ोर नहीं करना और अजिही कोई गल नहीं करनी जिहदे नाल इस मुहिम दे विच कमजोरी आवे। अच्छा एक दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होंगी आम आदमी पार्टी वालों सांसद भगवंत मान भी उसे शामिल होंगे ने राघव चड्ढा सी बाद आम आदमी पार्टी के नेता इन्हों का कहना कि आम मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पंजाब की जनता ने धोखा किया जो एक मसौदे जोड़े तैयार हो रहे थे कृषि कानून उदों मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह एक बार खुद इस मीटिंग का हिस्सा बने से एक कोरा झूठ है भंडारी साहब एक किन्नी बारी कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने इस गल उत्ते अपने बयान दे दिते ने साडे खजाना मंत्री मनप्रीत बादल जी ने भी बयान दे दिते ने झूठ जिहड़ा इहदे कोई पैर नहीं हुंदे। ठीक आम आदमी पार्टी की शुरू तो ही कोशिश रही है कि एक झूठ नूं लख वारी बोलो तो वह सच लगन लग पैंदा सो उस पॉलिसी ते चल रहे ने पर मैं समझदा भी झूठ दे कोई पैर नहीं है इस करके यह बड़ा वड्डा एक कोर झूठ है और दूजा मैं तुहानूं दसना चाहांगा जे अज यह मुहिम इस इन्हें सिखर ते गई है तो उहदा श्रेय जिहड़ा वह कैप्टन अमरिंदर सिंह जी नूं बहुत वड्डा श्रेय जांदा। जे कैप्टन अमरिंदर सिंह जी अपनी गवर्नेंस दे विच अपने अधिकारियों नूं जे हिदायत ना होंदी कि किसी किसान भरा नूं एक किसान भरा नूं चपेट तक नहीं वजी जब तक इत्थे उन्होंने अंदोलन अपना पंजाब दे विच चलाया एक चपेट नहीं वजन दित्ती यह बड़ी वड्डी गल है। इन्ना वड्डा जो लखां दी तादाद दे विच किसान अपना पंजाब दे विच अंदोलन चला रहे सन तो कई बार वो भावना में बह के कई गल्लां भी हुई कई बार वाधू घाटू गल्लां भी निकलियां पर कभी भी पंजाब पुलिस फोर्स ने अपना आपा नहीं गवाया और दृढ़ता दे नाल मजबूती दे नाल किसान दे नाल खलोते रहे पंजाब खलोता रहा पंजाब की फोर्स खलोती रही कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की लीडरशिप खलोती रही और मैं समझदा कि एक एक उन्हां दा जिहड़ा सिपाही है कांग्रेस का पंजाब दे विच हर एक बंदे ने किसानी अंदोलन की सपोर्ट की है और कैप्टन अमरिंदर सिंह जी अजिहे नेता ने जिहड़े एक बार भी अपने स्टैंड तो सज्जे खब्बे नहीं होए
जबकि तुसी श्रोमणी अकाली दल की गल करो तो कभी अगे गए कभी पिछे आए कभी उन्होंने कानूनों सही दस्या कभी उन्होंने कानूनों गलत आके दस्या ड्रामेबाजी की जे आप की गल करो तो उ आप सू भुलना नहीं चाहिए कि दिल्ली इन्हों के ही मुख्यमंत्री ने पहला तो इन कानूनों मंजूरी दी जो बाद चो वेख्या कि किसान बहुत उग्र हो गए हैं और केजरीवाल के इस मूव तो बहुत दुखी होए ने आहत होए ने फिर ड्रामा किया फिर जाके उन्होंने कानूनों की कापी पाड़ी गई हूँ उत्थे जाके किसानों के ड्रामेबाजी कर रहे हैं। मैं समझदा कि जे पूरे तुसी वाक्यांत नूं गौर नाल एक पैनी नज़र ना वेखो तो तुहानूं जरूर विखेगा कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जी वाहिद लीडर ने जिहड़े पहले दिन तो लैके अज तक उन्होंने एक वरी भी अपना स्टैंड नहीं बदलिया और जिहड़ी गल कही उत्ते खड़ के पैरा दिता। अच्छा 2022 के चुनाव आने वाले ने बहुत तुहाडे वी तुसी करीबी रहे हो नवजोत सिंह सिद्धू दे खामोश बैठे ने तुहानूं लगता कि कोई समीकरण बदलणगे जे ओह कांग्रेस च नहीं आंदे एक्टिव नहीं होंदे? वेखो इह पार्टी हाई लैवल दा हाई कमांड दा डिसीजन आ कैप्टन अमरिंदर सिंह जी दा डिसीजन होएगा श्रीमती सोनिया गांधी जी राहुल गांधी जी प्रियंका गांधी जी दा डिसीजन होएगा कि इस संदर्भ विच होना है कि नहीं होना और बहुत हद तक नवजोत सिंह सिद्धू जी ते वी निर्भर होएगा भी ओह की चाहुंदे ने पर हाँ वो एक चंगे लीडर ने और मैं समझदा कि कांग्रेस पार्टी ने उन्होंने लोड़ भी है और समय रहिंदे होए उन्होंने अपना मन बनाना चाहिए कि वह कांग्रेस पार्टी में किस तरीके दे नाल उपयोगी साबित हो सकते हैं। श्री हरीश रावत जी जिहड़े साडे इंचार्ज ने उन्होंने यह कोशिश की और मैनूं लगता कि आने वाले समय से इस कोशिश से बूर पेगा। करीब करीब एक साल रह गया विधानसभा चुनाव में 4 साल दर दस समा देखिए किस तरह देखते हो तो जो मेजर जो थोड़े हल्के की गल करिए एक भगतों वाला डंप सीगा वो बड़ा अहम मुद्दा सी क्योंकि जो तुम श्रोमणी अकाली दल बादल छड़ के आए थे तुम आप भी उत्थे मन्या नाल जाके धरने च बैठे सी क्या सी मैं इनू चुकावांगा पर हजे तक वो समस्या जी है वो डंप उत्थे दौड़ गया। पंडारी साहब तुहाडी गल बिल्कुल ठीक है कि मैं इस गल उत्ते बड़ा सख्त स्टैंड लिया और मैं अज भी बरकरार हाँ और मेरी कुछ 10 दिन पहले चंडीगढ़ बह के अफसर के नाल बड़ी डिटेल डिस्कशन हुई है ये उत्ते सैग्रीगेशन लिए असी बड़े व्डे लैवल उत्ते काम साड़ा ऑलरेडी चल पाया और तुसी आप जाके उत्थे एक वारी स्टडी करोगे तो तुहानू आप दिखेगा कि 20% जिहड़ी थां वो खाली हो चुकी है और मेरा टीचा है कि मैं 100% तक लैके जाना और मैनू पूरा विश्वास है कि साढ़े को एक साल बचिया चोणा च जाण लई और सच्चे पातशाह ने चाहिया तो जिहड़ी गल मेरे मूहों कढ़ाई है वो करन दे विच मैं जरूर कामयाब होऊंगा। नशे को कितनी बड़ी समस्या समझते हो? नशे ने कई युवा पीढ़ी ने तो कई घर बर्बाद करते हैं। पंडारी साहब तुसी बिल्कुल तुहाडी गल सही है कि नशा एक बड़ी वड्डी समस्या सी ना केवल पंजाब ते पूरे हिंदुस्तान च बड़ी वड्डी समस्या है और मैं तो समझदा कि इंटरनेशनल लैवल ते बड़ी वड्डी समस्या है पर हाँ पंजाब दे विच थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट हुई सी और साडी सरकार आंदे असीं इहदे उत्ते कई कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने बहुत ठोस कदम उठाए ने पर मैं उन्हां ठोस कदमां तो प्रेरित होकर और कैप्टन अमरिंदर सिंह जी तो प्रेरित होकर कुछ एक कदम अगे जाने की कोशिश की है क्योंकि जे सारी समस्या नूं वेख्या जाए तो कितें ना कितें गल आउंदी है कि नौजवान शक्ति जिहड़ी आ ਉਹ ਭ੍ਰਮਿਤ ਹੋ ਕੇ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਪੈਂਦੀ ਆ ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਇਕਾਗਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਸੋ ਉਹਦੇ ਚੱਲਦੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਸਟੀਟੂਐਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟਸ ਸੈਂਟਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ 25 ਕਰੋੜ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਪਾਰਟ ਹੈ ਔਰ ਕੁਝ ਹੋਰ 15 ਕਰੋੜ ਦਾ ਹੋਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਖਰਚਾ ਆਉਣਾ ਉਹਦਾ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਅਸੀਂ ਪਰਚੇਸ ਕਰਨਾ ਸੋ 40-45 ਕਰੋੜ ਦਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਆ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨੌਜ ਯੁਵਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਬਚਪਨ 'ਚੋਂ ਫੜੀਏ ਔਰ ਸਹੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕਲਾਸ 5ਵੀਂ 6ਵੀਂ 'ਚੋਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲਈਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਉਸ ਸਪੋਰਟਸ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਰੁਚੀ ਅਨੁਸਾਰ ਜੋ ਉਹਦੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਰੁਚੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੋਕਸਿੰਗ ਆ ਚਾਹੇ ਰੈਸਲਿੰਗ ਆ ਚਾਹੇ ਰਾਈਫਲ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਆ ਚਾਹੇ ਲੋਨ ਟੈਨਿਸ ਆ ਫੁੱਟਬਾਲ ਸੋਕ ਕ੍ਰਿਕਟ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰੁਚੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਸ ਰੁਚੀ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਉਹ ਸਹੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਊਰਜਾ ਜਿਹੜੀ ਸਹੀ ਉਹਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕੀਏ। ਬੁੱਲੇ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਬੜੀ ਧਾਰਨਾ ਜੀ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵੀ ਨਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਅਧਿਕ ਆਫਿਸਰ ਜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਐਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਏਜੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਤੇ ਲੀਡਰਸ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਵਿਕ ਸਕਦਾ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਸੱਚ ਹੈ? ਵੇਖੋ ਭੰਡਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣੀ ਆ ਆਮ ਅਕਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਕਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਝੂਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਪਰ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਔਰ ਸਾਰੇ ਅਫਸਰ ਇੱਕ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਵਿੱਚ ਵੀ
सारे बंदे एक बराबर नहीं होंगे, तुहानू चंगे भी मिलणगे माड़े भी मिलणगे। सो सानू लोड़ आ कि जिहड़े माड़े ने उन्हां नू कानून दे दायरे विच लिया के, चाहे वह कोई लीडर होए चाहे कोई अफसर होए, उन बंद की सज़ा दवाई जाए। और जिहड़े चंगे ने जो काम को करते हैं, चंगा काम करते हैं समाज के, वो वेखता हों, ज़्यादा सानू विखाने की लोड़ नहीं है। सो मैं समझना कि उन्हां दी भी पछाण करनी चाहिए है। अच्छा बुलारिया साहब, तुम कभी अकाली दल का हिस्सा रहे? जिस तो अभी 5 साल 5.5 साल पहले की गल करिए, अकाली दल तो टिकट तो तुम जितते भी, थोड़े स्वर्गीय पिता जी भी अकाली दल के विधायक रहे हैं, तो उदों के अकाली दल हूँ के अकाली दल जी देखते हो तो की फर्क है? भंडारी साहब, जिस वक्त मेरे पिता जी ने अकाली दल ज्वाइन किया, उस टाइम अकाली दल की बागदौड़ जी सरदार प्रकाश सिंह बादल साहब के हाथ से, और मैं समझदा कि जिहड़ी पहली सरकार सी अकाली दल दी, उस सरकार ने चंगा काम कीता सीगा। जदों दूजी सरकार आई है 2012 वाली, उस समय इदां दा महसूस होया कि जिवें जित के हंकार विच आ गए ने, और सारे लीडरां ने जिहड़े मेन लीडर ने उन्हां सारयां ने जिवें अक्खां जिहड़ियां ने ना, कहिंदे पंजाबी च कहिंदे मत्थे ते रख लियां। सो अक्खां मत्थे ते रख लियां सीगियां, और उहदा उहनां नूं सारयां नूं प्रणाम भुगतना पिया। अज इन्नी गिरावट जी अकाली दल च आई आ, तो उस लीडरशिप सुखबीर बादल करके, हरसिमरत बादल करके और बिक्रम मजीठिए करके आई है, और मैं समझदा कि यह गिरावट ने अकाली दल नूं हाशिए ते लिया के खड़ा कर दिता है। और जिथे अज अकाली दल आके डिग पिया है, वह मैनू नहीं लगता कि जब तक इन्हां दी लीडरशिप नहीं चेंज होंगी तद तक इस अकाली दल का कुछ बनना नहीं है। अच्छा बुलारी साहब, सुखबीर बादल उन्होंने बहुत 24 साल पुराना बीजेपी ना गठबंधन तोड़ता किसानी मुद्दों से, उन्हां दी मैडम बीबी हरसिमरत कौर बादल ने केंद्रीय मंत्री पद जिहड़ा वह ठुकरा दिता, तुसीं इस चीज़ नूं किस तरह देखते हो? भंडारी साहब, बड़ी वड्डी ड्रामेबाजी आ। अज भी उन्हां दे जिहड़े लीडर फुल जिहड़ा इन्हां दा कमल दा फुल, उस चोण निशान उत्ते जिहड़े लीडर सी, वह एक मनजिंदर सिरसा अज भी MLA आ, इन्हां दे कई कौंसलर अज भी उत्थे कौंसलर ने। जे वाकई इन्होंने अकाली दल का साथ छड़ता से, तो इन्हों रिजाइन करना चाहिए सारे बीजेपी का क्यों नहीं किया इन्होंने रिजाइन हजे तक? यह एक दिखावा है। और मैं समझदा कि पंजाब की जनता सब जानती है रेजिग्नेशन हरसिमरत कौर बादल होना का कदों होया, जिस वक्त पंजाब के किसानों ने बठिंडे जाके इन्हों का बादल पिंड घेर लिया सीगा, और उस वक्त सरदार प्रकाश सिंह बादल नू अपनी जान बचाने लिए पिछले दरवाजे थाई उन्होंने कढ़िया गया और उन्होंने उतों बचा के लैके जाया गया। सो कभी उन्होंने सोचा नहीं होना, सरदार प्रकाश सिंह बादल साहब का बड़ा वड्डा इतिहास है, उन्होंने बहुत कुछ कौम लई भी किया, सब कुछ सारी दुनिया जानती है, उन्होंने कोई चैलेंज नहीं कर सकता। और उस इंसान नू भी अजिहे हालातों का सामना अपने बच्चों करके करना पाया, तो मैं समझदा कि उन्होंने भी बड़ी मायूसी वाली गल है, और बच्चों उन्होंने बच्चों की बड़ी शर्म वाली गल है। अच्छा बुलारी साहब, 4 साल हो गए, अक्सर यह आरोप लगते हैं पंजाब सरकार मुख्यमंत्री साहब ने जिहड़े वादे किए थे, नौकरी कर देंगे, होर भी कई वादे, किसानों के कर्जे माफ़ करांगे, वो वादे पूरे नहीं किए गए, तो हुण चुनाव आने वाले, तुसीं किस तरह देखते हो कि यह चीज़ा अगली बारी विपक्ष में बड़ा वड्डा मुद्दा मिलेगा, तो की चुनौती की तरह? नहीं भंडारी साहब, यह गल झूठ है कि असी वादे पूरे नहीं किए। कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने बड़ी सहिरता दे नाल जिहड़े वादे किए थे, उन्हां वल वो पूरा करन लई हमेशा पहले दिन तो ही शुरू हो गए थे। अज साडे किसान वीरां नूं जाके पुछो, जिन्हां दी पहली 2 एकड़ तो 5 एकड़ तो कट सीगी, उन्हां सारयां दे जाके उन्हां नूं तुसीं आप मिल के वेखो कि किन्ना उन्हां दा मुसीबत जिहड़ी मुश्किल सी उन्हां दी बड़िआं दी हल कीती आ। सारयां दी कदी वी कोई चीज़ 100% नहीं हो सकदी, ठीक है, कोशिश हुंदी आ। और मैं समझदा कि जिहड़ी इकोनमी सानूं दित्ती गई सी, जिहड़े हालातां दे विच असीं सरकार संभाली आ, उस उन्हां हालातां दे विच बहुत ही उमदा तरीके दे नाल कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने और उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर ने बहुत ही उमदा तरीके दे नाल सारी चीज़ नू हल करने की कोशिश की है। अनिल बुलारी साहब, मेरा आखिरी सवाल है, 4 पार्टियां मेन अगली बारी 2022 इलेक्शन लड़न गियां, जिस कांग्रेस, श्रोमणी अकाली दल बादल, भाजपा और आम आदमी पार्टी, तिने ही दावा कर चुके हैं। आम आदमी पार्टी के नेताओं ने कहा साड़ी सरकार बनेगी, बीजेपी वाले कहें असी सारिया सीटा जितांगे, श्रोमणी अकाली दल बादल कहें भी असी जितांगे, तो हम तुहाडा की कहना जी? भंडारी साहब, दाव्या कोई भी दावे कर सकता, कोई भी सुपने वेख सकता। आम आदमी पार्टी ने सुपना वेख्या कि असी 117 तो 117 लैके जावे, वो तुम वेख लिया पिछली बारी की हाल होया, 20 डिग्री ताडे सामने। श्रोमणी अकाली दल ने इन्नियां वड्डियां गलतियां कीतियां, उदों भी अपना क्लेम सुखबीर बादल होनी नहीं छड़दे, उदों फिर कहिंदे सी साडी सरकार आ रही है। और बीजेपी का भी तुसी हाल वेख लिया की बनया सीगा, और बीजेपी का हुण तुसी भी वेख रहे हो की बन रहा, अकाली दल का भी तुसी वेख रहे हो की बन रहा।
और जनता ने सारा कुछ वेख लिया होया। ठीक है, मैं कोई बहुत वड्डे क्लेम नहीं करने, समा आ रहा 2022 लागे आ, अगले 8-10 महीने बाद असी इलेक्शन च जा रहे हैं और तुसी आप वेखोगे, पंजाब की जनता वेखेगी कि जिहड़े हालात सानू मिले सन, चाहे वह कोविड की समस्या इन्नी वड्डी आई, चाहे वो किसानी अंदोलन के दौरान पंजाब नू मुसीबत चो निकलना पिया, जिहड़े मर्जी हालात आ गए, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने एक बार फिर पंजाब और पंजाबीयत नू इस गल का पूरे ठोस तरीके ना एहसास करा दिता गया है कि जे पंजाब नू कोई चंगी तरह लीड कर सकता है तो वह कैप्टन अमरिंदर सिंह ने। धन्यवाद सर, गल करिए कुछ कुछ होर साडे दर्शकां तुसीं मैसेज देना चाहो। चढ़दी कला च रोज़ ही नवा साल चढ़िया, सच्चे पातशाह कृपा करन कि 2022 जड़ा जड़ा 21 चढ़िया 2020 वर्गा ना होए, और जड़ा 2021 चढ़िया सच्चे पातशाह सारिआं ते मेहर करन और सोहना सोहना साल चढ़े, लोगों के घर खुशहाली ना भरन। धन्यवाद हमारे साथ बात करने के लिए। ये थे विधायक इंद्रबीर सिंह बुलारिया, जिन्होंने कहा कि वह अपने इलाके में करीब करीब 25 करोड़ की लागत से एक स्पोर्ट्स स्टेडियम बनाने जा रहे हैं। नशा नासूर बन चुका है, इसीलिए बच्चों को उधर उनका रुझान खेलों की तरफ लाया जाएगा और भी पैसा उस पर खर्च किया जाएगा। किसान आंदोलन को ये कहते हैं, किसान अपने लिए नहीं आम लोगों के लिए भी लड़ रहा है, लोगों को भी समझ नहीं लग रही है। जो वो आंदोलन में जो गलत दिशा में गया था, टावर तोड़े गए थे, उसको लेकर मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की ओर से भी अपील की गई है, संपत्ति को नुकसान ना पहुँचाएँ और किसी के घरों में या किसी के ऊपर हमला ना करें, इससे आपके आंदोलन को नुकसान हो सकता है। अमृतसर से D4 News के लिए दीपक भंडारी की खास रिपोर्ट।